नमस्कार, मैं अजीत उपाध्याय पोल्ट्री फार्म से बक्सर बिहार से बोल रहा हूँ। आज हमारा ये चिक्स का 12वां दिन है। 28 तारीख को ये डबल FG डाला गया था और इसका आज मैंने वेट कराया है। 230 ग्राम एवरेज इनका आया है 12 दिन में। और ये शाम का वक्त है, सब अभी आराम कर रहे हैं, कुछ भाग रहे हैं इधर उधर। और इसको हम लोग अब कंटिन्यू पालेंगे। हमारे यहाँ से फेरी वाले ले जाते हैं इसको और उन्हीं के द्वारा ये सारा बिकेगा। लगभग 3 से 4 दिन में ये टोटल का टोटल निकल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।